चेक कर सकते हैं आप लोग, इसका पूरा इंजन रीबिल्ड होगा। गाड़ी परफेक्ट है लेकिन इंजन इसका ख़राब है, पूरा स्मोक कर रहा है और स्मोक की वजह से ये आरटीए में पासिंग भी नहीं होगी इसकी और काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है इसके अंदर। ठीक है, तो ये स्मॉल इशू नहीं है, ये वाइट स्मोक है। बाज़ वक़्त ब्लैक स्मोक होता है और ये वाइट स्मोक है। इसकी काफ़ी रीज़न्स होती हैं। ठीक है, ये इंजन से मैनिफोल्ड से आता है डायरेक्ट दर साइलेंसर में पूरा धुआं और यहाँ से निकलता है।